तो ये है अदरक का रस जो हमने निकाला है। अदरक को कूट के या कद्दूकस करके उसे कपड़े में छान लिया है, अदरक का रस। और ये है तुलसी का रस, तुलसी के पत्ते तोड़ के और हमने इसका भी रस निकाला हुआ है। तो ये हुआ तुलसी का रस। और ये है शहद, तो ये 1 चम्मच हनी और इसे कर लिया जाएगा मिक्स। ये मैं इसे मिक्स कर रही हूँ अच्छे से। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद में इसे चाट लो, खा लो, मतलब 2 से 3 बार हम कर सकते हैं। और रात को अगर सोते समय लिया जाता है ना तो सुबह तक तो मतलब खराश खांसी ऐसा होती है ना, खुजली खुजली सी गले में होती रहती है, वो भी नहीं होती। इससे बहुत अच्छा, बहुत बेनिफिट है इसमें, एकदम देसी चीजें है सारी और सभी के घरों में मिलता है ये वो चीज है। और इस तरह से इसे लेने के बाद में अब मैं थोड़ा सा, टेस्ट भी अच्छा है, इतना खराब नहीं है, बच्चे भी ले सकते हैं और बड़े भी ले सकते हैं, तो इसकी खराश भी एकदम ठीक हो जाएगी।